इस बीच खबर उत्तर प्रदेश से, जहां चंदौली पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की। कोडीन कफ सिरप तस्कर की 3.5 करोड़ की संपत्ति को फ्रीज किया गया। पुलिस ने कोडीन कफ सिरप मामले में रविवार को एक बड़ी कार्रवाई की। मुगलसराय पुलिस और क्राइम ब्रांच की संयुक्त टीम ने मुगलसराय थाने में कोडीन कफ सिरप मामले में कार्रवाई करते हुए एक अभियुक्त के कुल 3.5 करोड़ रुपए की संपत्ति को अस्थायी रूप से फ्रीज कर दिया। फिलहाल पुलिस आगे की कार्रवाई में जुट गई है। एसपी आदित्य लांगेह के निर्देश पर जिले में नशीले पदार्थ की तस्करी की रोकथाम पर अपराधियों और तस्करों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। विशेष अभियान चलाया जा रहा है।